जी तो गैस ये मेरा लैपटॉप है HP Core i5 6th जनरेशन। इसमें 4 GB रैम है और 500 GB हार्ड डिस्क लगी हुई है HDD। तो अब मैं इसको अपग्रेड कर रहा हूँ, इसमें 128 GB SSD इंस्टॉल करके और 4 GB रैम और इंस्टॉल करके। तो अगर आप भी अपने लैपटॉप को अपग्रेड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा करके दिखाऊंगा किस तरह से इंस्टॉल करनी है रैम, SSD, और जो आपकी हार्ड ड्राइव अंदर से निकलेगी उसको भी आप अपने लैपटॉप के अंदर सेकेंडरी हार्ड ड्राइव के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, ये लैपटॉप में हम ये पीछे कुछ स्क्रू आते हैं, ये ओपन करेंगे इसकी बैक को रिमूव करने के लिए, और उसमें फिर हम इसमें अपना रैम इंस्टॉल करेंगे और SSD 128 GB कि वो इंस्टॉल करेंगे, उसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे, जो अपनी हमारी दूसरी हार्ड डिस्क इसमें से निकालेंगे उसको भी इसी विंडोज़ इसी लैपटॉप के अंदर इस्तेमाल करेंगे। कुछ स्क्रू जो हैं तो विजिबल हैं, जो आपको नज़र आ जाते हैं जैसे ये, और इसमें कुछ स्क्रू ऐसे हैं जो हिडन होते हैं, जो आपके यहाँ कहीं पे हो सकते हैं, ये आपको शायद रिमूव करना पड़े। मेरे पास इस HP लैपटॉप में यहाँ पर हैं, ये मैं इनकी ये रबड़ हटा दूँगा तो इसके नीचे हिडन स्क्रू हैं, ये भी मुझे रिमूव करने पड़ेंगे। तो मैं ये स्क्रू रिमूव करके, बैक रिमूव करके फिर आपसे मिलता हूँ दोबारा। जी तो यार स्क्रू मैंने सब रिमूव कर लिए हैं, ये देख सकते हैं आप। इन स्क्रू को जो है तो आप संभाल के एक साइड में रख दीजिए। उसके बाद इसकी बैटरी जो है तो वो रिमूव कर लीजिए, बैटरी को भी साइड में कर दीजिए। ये हार्ड डिस्क का ये आपका CD-ROM, जिसकी जगह पे हम एक सेकेंडरी हार्ड डिस्क यूज़ करेंगे। और इसका जो बैक कवर है इसको बहुत आराम से आपने निकालना है, क्योंकि इसमें भी प्लास्टिक के लॉक होते हैं छोटे छोटे, वो लॉक ताकि टूटे ना, ख़राब ना हो। इस नाज़रीन लैपटॉप का बैक कवर जो है तो वो मैंने खोल लिया है, और ये हार्ड डिस्क है, इसको मैं रिमूव करूँगा ये 128 GB SSD के साथ। और ये हमारी रैम की स्लॉट है, एक रैम 4 GB की इंस्टॉल है उधर, ये मेरे पास 4 GB की DDR4 रैम है, ये जो है तो मैं इस दूसरी स्लॉट में इंस्टॉल कर दूँगा। ये जो है तो रैम इंस्टॉल हो गई, और ये हार्ड डिस्क के मैं स्क्रू जो है तो ओपन कर लेता हूँ, और इसको फिर मैं आपको SSD के साथ चेंज करके दिखाता हूँ। और ये जो हार्ड डिस्क है इसको भी मैं यूज़ करूँगा इसी लैपटॉप के अंदर। जी तो ये हार्ड डिस्क मैंने रिमूव कर ली है, और इसको मैं अभी चेंज करने लगा हूँ SSD के साथ। ठीक है, इसको प्लग किया, ये अपनी जगह बिठा दिया, इसके स्क्रू जो है तो स्क्रू मैं यहाँ पर लगा दूँगा। अच्छा, ये 500 GB की हार्ड ड्राइव जो है तो लैपटॉप से निकाली है, जिसकी जगह 128 GB SSD लगाई है, और इसको भी मैं जो है तो यही लैपटॉप में दोबारा यूज़ करना चाहता हूँ। तो उसके लिए ये सेकंड ITD-KD आता है, ठीक है, उसके साथ स्क्रू ड्राइवर और स्क्रू वगैरह सब कुछ आते हैं इसमें। तो ये इसमें लगा के हम इसको इंस्टॉल करेंगे, मैं इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ फिर। जी तो ये हार्ड डिस्क जो है तो मैंने इसमें इंस्टॉल कर दी है HDD-KD में।
इसके स्क्रू ये 4 स्क्रू लगा दिए हैं और ये कुछ इस तरह से आएगी। इसको अब हम जो अपना CD रोम है, CD रोम निकाल के उसकी जगह पे इसको लगा देंगे तो हमारे लैपटॉप में 2 हार्ड डिस्क हो जाएंगी, हम दोनों को एक साथ यूज़ कर पाएंगे। जी तो गाइस, तो मैंने 4 GB की रैम इंस्टॉल कर दी, 128 GB SSD और जो दूसरी हार्ड ड्राइव थी वो भी मैंने सेकेंडरी हार्ड ड्राइव के तौर पे इंस्टॉल कर दी इसमें। तो अब इसको बूट करने लगा हूँ। बूट करके देखते हैं कितना टाइम लगता है इसको, और जो चीज़ें हमने इंस्टॉल की हैं वो उसमें शो हो रही हैं या नहीं हो रही, वो भी मैं आपको चेक करके बताता हूँ। 195 GB और 13.6 GB, तो ये दोनों हमारी हार्ड ड्राइव भी इंस्टॉल हो गई, रैम भी इंस्टॉल हो गई, SSD भी इंस्टॉल हो गई। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, पसंद आई, आपको हेल्पफुल लगी, तो काइंडली मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ, जानने वालों के साथ शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया देखने के लिए। अल्लाह हाफिज़।